हेलो फ्रेंड्स, अब हम बनाएंगे ये एक्यूम चार्जर। इसकी डिमांड और काफ़ी दिनों से कमेंट्स आ रहे थे, तो इस चार्जर को मैं दिखाता हूँ। ये न्यू मॉडल एक्यूम चार्जर है, 65 वोल्ट 18 एम्पियर है। तो अब देखिए, हम इसको देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। हमने ये खोल के ही रखा है, देखिए जादू। ये पूरा चार्जर है जो वाटर डैमेज है, आप देख पा रहे होंगे कितने ख़तरनाक तरीके से है। तो सबसे पहले हम इसकी क्लीनिंग करेंगे, इसके बाद इसकी टेस्टिंग करेंगे, फिर हम इसको बनाएंगे। तो इसका वीडियो हम अभी इसको स्टार्ट करते हैं बनाना, और वीडियो बहुत जल्दी इसका अपलोड कर देंगे। आप लोग देखते रहिए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।